हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाला हूँ pTron कंपनी की तरफ से आने वाले लेटेस्ट ईयरफोन्स जिसका नाम pTron Bassbuds Urban। इसको मैंने Amazon से परचेज किया है। इस ईयरफोन्स की प्राइस 1299 मतलब 1300 रुपीज है। अगर आपको इस ईयरफोन्स को परचेज करना है तो आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज वीडियो में आपको मैं इस ईयरफोन्स के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। सो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। वीडियो आपको अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को आप लाइक भी कर देना। साथ में मैं इस तरह से न्यू मोबाइल फोन लॉन्च के बारे में, न्यू गैजेट के बारे में एंड न्यू टेक्नोलॉजिकल अपडेट के बारे में वीडियो अपलोड करता हूँ। अगर आपको इन सब चीजों में इंटरेस्ट है तो आप मेरे को सब्सक्राइब भी कर लेना। और साथ में मैं इस ईयरफोन्स का गिव अवे करने वाला हूँ। उसमें पार्ट लेने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और एक अच्छा सा कमेंट करना है इस ईयरफोन्स के बारे में। साथ में आप अपना ईमेल आईडी मेंशन करना मत भूलना सो मैं आपको कांटेक्ट कर पाऊँ। सो फिर नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं इस ईयरफोन्स का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। ये रहा pTron Bassbuds Urban का बॉक्स है। ऊपर यहाँ पे आपको pTron की ब्रांडिंग मिलती है, नीचे आपको इसका मॉडल नेम Bassbuds Urban लिखा हुआ मिलता है। पीछे आपको इस ईयरफोन्स के सारे फीचर्स के बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाती है जो हम आगे वीडियो में चेकआउट कर लगे। सो भी स्टार्ट करते हैं इसका अनबॉक्सिंग और देखते हैं आपको बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है। अनबॉक्स करते ही सबसे पहले आपको मिलता है एक यूजर मैनुअल। अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो आपको यूजर मैनुअल की बिल्कुल भी जरूरत है नहीं। यहाँ पे आपको मिलता है स्मॉल, मीडियम एंड लार्ज साइज का एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और मिलता है माइक्रो यूएसबी चार्जिंग केबल इस ईयरफोन्स को चार्ज करने के लिए। और ये रहा हमारा सबसे मेन प्रोडक्ट pTron Bassbuds ईयरफोन्स का चार्जिंग केस एंड ये रहे ईयरबड्स। सबसे पहले हम बात करते हैं डिजाइन के बारे में। चार्जिंग केस आपको बहुत ही यूनिक एंड कॉम्पैक्ट शेप में मिलता है। ये पूरा चार्जिंग केस मेरे एक हाथ में आ जाता है, आप देख सकते हो कंपेयर करके। साथ में यहाँ पे आपको मैग्नेटिक लॉक मिलता है इस चार्जिंग केस को ओपन या क्लोज करने के लिए। ऊपर आपको एक इंडिकेशन लाइट मिलती है जहाँ से आप इस चार्जिंग केस की बैटरी परसेंटेज को देख सकते हो। यहाँ पे आपको साइड में एक दो और लाइट मिलती है। जैसे मैं किसी एक ईयरबड्स को यहाँ से बाहर निकालता हूँ ये लाइट ऑफ हो जाती है और जैसे मैं इसको अंदर रखता हूँ ये लाइट ऑन हो जाती है, जिससे आप एंश्योर कर सकते हो कि आपके दोनों ईयरबड्स चार्जिंग केस के अंदर है। यहाँ पे पीछे आपको एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलता है इस चार्जिंग केस को चार्ज करने के लिए। चार्जिंग केस का वेट 42 ग्राम है। यहाँ पे आपको एक स्ट्रैप मिलता है चार्जिंग केस को कैरी करने के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं ईयरबड्स की डिजाइन के बारे में। ईयरबड्स के अंदर भी आपको मैग्नेटिक लॉक मिलता है, तो इसको आप बहुत ही आराम से अपने चार्जिंग केस के अंदर प्लेस करके रख सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं ईयरबड्स की डिजाइन के बारे में। ईयरबड्स बहुत ही कंफर्टेबल है। मैंने इसको 2-3 घंटे यूज करके चेक किया है, मुझे बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। इसका वेट अराउंड 4 ग्राम है, काफी लाइट वेट है। इसको आप ऑल डे अपने कान में लगा के यूज कर सकते हो। यहाँ पे आपको ऊपर एक इंडिकेशन लाइट मिलती है और यहाँ पे आपको मीडिया कंट्रोल करने के लिए टच कंट्रोल भी मिल जाता है। अभी हम बात करते हैं कनेक्टिविटी के बारे में। इस ईयरफोन्स में आपको ब्लूटूथ 5.0 वर्जन मिलता है। नेक्स्ट अभी हम हमारे ईयरफोन्स को हमारे फोन के साथ कनेक्ट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको दोनों ईयरबड्स को अपने चार्जिंग केस से बाहर निकलना है और 3 सेकंड तक लॉन्ग प्रेस करके रखना है। यहाँ से अभी ब्लू एंड रेड लाइट फ्लैश होना चालू हो गया है। सिंपली अपने फोन में आपको पेयर न्यू डिवाइस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको pTron Bassbuds Urban लिखा हुआ है। यहाँ पे सिंपली आपको टच करना है। यहाँ पे आपको पेयर पे क्लिक कर देना है और आपका pTron Bassbuds Urban आपके फोन के साथ कनेक्ट हो गया। यहाँ पे इसकी बैटरी परसेंटेज आप 100% देख सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं मीडिया कंट्रोल के बारे में। यहाँ पे आपको फुल्ली टच कंट्रोल मिलता है। सिंपली आप डबल टैप करके अपने सॉन्ग को स्टार्ट या स्टॉप कर सकते हो। साथ में आप 1 2 3 बार टैप करके अपने नेक्स्ट या प्रीवियस सॉन्ग में जा सकते हो। साथ में आप 2 सेकंड तक लॉन्ग प्रेस करके अपने फोन के वॉइस असिस्टेंट जैसे कि सीरी एंड गूगल को भी एक्सेस कर सकते हो, आप देख सकते हो भी। और यहाँ पे आप अपने वॉल्यूम को इंक्रीज या डिक्रीज भी कर सकते हो और सिंपली आप डबल टैप करके अपने फोन को पिकअप या रिजेक्ट भी कर सकते हो। सो आपको काफी इजी कंट्रोल मिल जाता है। अभी हम बात करते हैं बैटरी कैपेसिटी के बारे में। चार्जिंग केस में आपको 400 mAh की बैटरी मिलती है जिसको फुल्ली चार्ज होने में अराउंड 1 से 1.5 घंटे का टाइम लगता है और उसको आप माइक्रो यूएसबी पोर्ट से चार्ज कर सकते हो। एक बार आपका चार्जिंग केस फुल्ली चार्ज हो गया तो चार्जिंग केस आपके ईयरबड्स को 3 बार फुल्ली चार्ज कर सकता है। ईयरबड्स के अंदर आपको 50 mAh की बैटरी मिलती है। एक बार आपका ईयरबड्स फुल्ली चार्ज होगा तो आपको मिनिमम 5 घंटे का म्यूजिक प्ले टाइम मिलता है। सो इस तरह से टोटली मिला के आपको 15 to 16 आवर्स का म्यूजिक प्ले टाइम मिलता है जो काफी अच्छा है इस प्राइस पॉइंट पे। सो अभी हम बात करते हैं इस ईयरफोन का सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में। यहाँ पे आपको ईयरबड्स के अंदर 6 mm के डायनामिक ड्राइवर मिलते हैं जो आपको बहुत ही हाई क्वालिटी का साउंड आपको डिलीवर करते हैं। आप लो, मीडियम एंड हाई पिच वाले सॉन्ग बहुत ही अच्छी तरह से सुन सकते हो। साथ में बात करते हैं बेस के बारे में। अगर आप कोई बहुत ही हाई बेस वाला सॉन्ग सुनते हो आपका एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया रहेगा।
नेक्स्ट बात करते हैं कॉलिंग के बारे में। इसको मैंने कॉलिंग में कई बार ट्राई किया है, मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया रहा है। आपको कॉलिंग के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, बिल्कुल भी लैग नहीं होता है। सो अगर आपका बजट 1500 रुपीज से कम है तो इसको आप डेफिनेटली परचेस कर सकते हो। सो नेक्स्ट बात करते हैं गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में। इस ईयरफोन्स को मैंने पबजी के साथ ट्राई किया, मुझे काफी लैग देखने को मिला है। सो अगर आप इंटेंस गेमर हो तो आप इस ईयरफोन्स को गेमिंग के लिए बिल्कुल भी परचेस मत करना। साथ में यहाँ पे आपको स्वेट प्रूफ डिजाइन मिलता है, इसको आप रनिंग के टाइम या जिमिंग के टाइम आराम से यूज कर सकते हो। सो अभी तक आपको pTron Bassbuds Urban के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई है। अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो, इसका मतलब वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना। साथ में आप गिव अवे पार्ट लेना मत भूलना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया तो मिलते हैं अगले वीडियो में।